ऑलराइट गाइस, तो हम टीयर डाउन करने वाले हैं डॉस साउंडबॉक्स प्रो ब्लूटूथ स्पीकर का। तो अगर आप इसकी अनबॉक्सिंग एंड डिटेल रिव्यू देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन में आप चेक कर सकते हैं एंड नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट्स गेट स्टार्टेड। तो इसको ओपन करने के लिए इसकी फ्रंट स्पीकर ग्रिल हमें पहले निकालनी होगी। एंड इसको निकालना काफ़ी आसान है। तो ये इसके 10 वाट के 2 स्पीकर हैं एंड ये इसका पैसिव बेस रेडिएटर है। एक पीछे की तरफ है, इसको हम आगे देखते हैं वीडियो में। एंड यहाँ पे एक फिल्म है, इसको हम निकाल लेते हैं। एंड ये इसके 8 बोल्ट्स हैं, इनको हम ओपन कर लेते हैं फटाफट से। तो इसके सभी बोल्ट हमने ओपन कर दिए हैं एंड इसका फ्रंट पैनल बाहर लाने के लिए हमें हल्का सा यहाँ पे पुल करना होगा एंड ये बाहर आ जाता है इस तरीके से। तो इसके कनेक्शंस हम निकाल लेते हैं एंड इसकी बैटरी वगैरह उसके बाद हम चेक कर लेते हैं। एंड यहाँ पे इसका बैटरी कंपार्टमेंट है, इसको हम निकाल लेते हैं। ये रही इसकी बैटरी, तो इसका भी कनेक्शन हम निकाल लेते हैं। तो ये है इसका बैटरी कंपार्टमेंट। तो ये है इसकी 2200 mAh की बैटरी एंड ये 2 सेल बैटरी है, 1 एंड 2 एंड काफ़ी इजी है इसको रिप्लेस करना। एंड यहाँ पे इसका पैसिव बेस रेडिएटर दिए गए हैं, पहला ये रहा एंड सेकंड ये रहा। तो इनके अंदर मेटल की प्लेट होती है एंड उनके ऊपर रबर की कोटिंग दी जाती है। तो ये इसकी मदरबोर्ड है एंड इसमें इसके सारे कंट्रोल्स दिए गए हैं एंड मदरबोर्ड को खोल के कोई फ़ायदा नहीं है। एंड ये रहा इसका आईओ कंपार्टमेंट जिसमें इसके सारे पोर्ट्स दिए गए हैं ये वाले, एंड इसको भी खोल के कोई फ़ायदा नहीं है। मुझे आपको इस स्पीकर के अंदर का एक ओवरव्यू देना था एंड वो मैं आपको दे चुका हूँ। तो अब हम इसको क्लोज कर देते हैं एंड देखते हैं कि ये प्ले होता है या नहीं होता है। एंड इसके सभी कनेक्शन हम वापस लगा देते हैं। ये इसका एलईडी कनेक्शन है एंड ये इसका माइक्रोफोन कनेक्शन है। तो इसके सारे कनेक्शन हमने लगा दिए हैं। अब इसको हम एक बार ऑन करके देख लेते हैं कि ये ऑन होता है या नहीं होता है। ऑन हो रहा है बिल्कुल। तब इसके सारे बोल्ट्स हम लगा देते हैं, उसके बाद इसमें सॉन्ग्स प्ले करके हम चेक कर लेते हैं। ऑलराइट गाइस, तो ये था हमारा आज का वीडियो। आशा करता हूँ आपका वीडियो पसंद आया होगा। तो आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया था, सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास एक बेल आइकन होगा, उसको भी प्रेस कर दीजिए। उसके बाद इस वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड शेयर कर दीजिए। तो आप देख रहे थे वाइस टेकी और मैं मिलता हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन पीस।